विघ्नों को सुम सुम से धूप धाम पानी पत्थर पांडव आय कुश और निकट सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बसाने को भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, उसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो, केवल 5 ग्राम रखो धरती अपनी तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर हंसी न उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे ना सका, आशीष समाज की ले ना सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था साधने चला। जब नाश मनुष्य पर चाहता है, विवेक पहले मर जाता है। जब नाश मनुष्य पर चाहता है, विवेक पहले मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना शुरू विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साथ मुझे, हाँ दुर्योधन बात मुझे। हे देख गगन मुझ में लय है, देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन जंगार सकल, मुझ में लय संचार सकल, अमर तो फूलता है मुझ में, सारा झुलता है मुझ में। उन्यासल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वस्तितल साल, फूल परी दीपन को घेरे, मैनाक मेरु पग मेरे, दिव्य जो ग्रह नक्षत्र निगल, सब है मेरे मुख के अंदर। दिल हो तो दर्शिया कांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख। सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सत सिंधु मंद्र, सतकोटि विष्णु ब्रह्मा में, सतकोटि विष्णु जलपति धनेश, सतकोटि रुद्र सतकोटि काल, सतकोटि दंड लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साधी ने, हा दुर्योधन बांधी दे। भूलोक तल पाताल देख, गत अनागत काल देख, ये देख जगत का आदि सर्जन, ये देख महाभारत कारण, मटको से फटी भूर है, पैसा इसमें कातू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पदगे नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा सब विकराल देख। सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जीवा से करती जवाल सगन, सांसों में पाता जन्म पवन, पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर। मैं जब भी मुड़ता हूँ लो संसार जाता सारो और मरण। बाद ने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। बाद ने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना साए मन, पहले तो बाद अनंत गगन, सुने को साध न सकता, वह मुझे बांध कब सकता है। हित वसन तूने नहीं माना है, मैत्री का मूल्य न पहचाना है, तो लो मैं अब भी चाहता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, याचना नहीं अब रण होगा। जीवन जय या कि मरण होगा, टकराएंगे नक्षत्र निकट, बरसेगी भूपर वही प्रकार, फन शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, बेग कभी न जैसा होगा, भाई पर भाई टूटेगे, विषपान गुंजे छूटेगे, व्यार सलगार सुख लूटेगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेगे, आखिर तू भूसाई होगा, हिंसा का पर्दाई होगा। थी सभा सन, सब लोग डरे, चुप थे या बेहोश पड़े, केवल 2 नर ना अगोते थे, धृष्टराज विदुर सुख पाते थे, कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय दोनों पुकारते, जय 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 भारत। समुद्र महासागर भवंत प्रया। गुणवान व्यक्ति ही गुणों को जान सकता है। गुण तब तक ही गुण रूप में रहते हैं जब तक वह गुणी व्यक्ति के पास होते हैं, वही गुण निर्गुणों के पास जाकर दूषित हो जाते हैं। जिस प्रकार नदी बहती है तो उसका पानी मीठा होता है, वही पानी जब समुद्र में मिल जाता है तो खारा अर्थात दूषित हो जाता है। वयोबल शरीराणि देश कला स्नानी च समीक्षा कुर्यात व्यायाम मान्यता रोग मापनुयात। शरीर बल समय स्थान और भोजन को मद्देनजर रखते हुए हमें व्यायाम करना चाहिए, अन्यथा हमारे शरीर को रोगों की प्राप्ति हो सकती है। गुणी गुण वेती न वेती निर्गुणो, बली बल वेती न वेती दुर्बलो। जिस पर वो ऐसा मत वाला था, नमन करे उस वीर को, वो महाराणा रखवाला था। शत्रु ना जिसे जीत सका वो दिव्य प्रताप उजाला था, शत्रु ना जिसे जीत सका वो दिव्य प्रताप उजाला था। हुकार भर मेवाड़ से दिल्ली लोहा ले डाला था, बेचैन हुआ अकबर भी कयों की शेर से पड़ा पाला था। गाव सौ पर दाग नहीं, गाव सौ पर दाग नहीं, महाराणा वो रण बाला था, महाराणा वो रण बाला था। हल्दी घाटी प्रचंड युद्ध में बहा वो रक्त का नाला था, हल्दी घाटी प्रचंड युद्ध में बहा वो रक्त का नाला था। कया बेलोल कया मानसिक शासक मुगलों वाला था, देशभक्ति बलिदान था रग में, हाथों में लिए शोभित भाला। अवतार रूप वो एक लिंग का, अवतार रूप वो एक लिंग का, शतक सवारी वाला था, शतक सवारी वाला था। स्वाभिमानी सिंहासन पर, स्वाभिमानी सिंहासन पर मुगलों का साया टाला था, नमन करे उस वीर को वो महाराणा रखवाला था। जय हिंद। बहुत जोरदार शानदार कविता युवराज सिंह की। में सुबह का उज्ज्वला था, उस माँ को आज हम मोम बुलाते हैं क्योंकि हम हिंदी बोलने में शर्माते हैं। देश आगे बढ़ गया है पर हिंदी पीछे रह गई, इस भाषा में हम नजर चुराते हैं क्योंकि हम हिंदी बोलने में शर्माते हैं। माना अंग्रेजी पूरी दुनिया को चलाती पर हिंदी भी तो पूरी पहचान दुनिया में कराती, क्योंकि ना अपनी मातृभाषा को फिर से चराखों पर बिठाई। बहुत बढ़िया। जाऊंगी
जीन्स नहीं वर्दी पहनूंगी, सर पर अपने कफन ओढ़ूंगी, खुकरी कमर में लटकाऊंगी, नापाक सर कलम कर लाऊंगी। कभी किसी से नहीं लड़ूंगी मगर किसी से नहीं डरूंगी। आतायों के सफर में भारत माता की जय बोलूंगी। वतन पर शीश नवाऊंगी, अपनी जान लुटाऊंगी, अपने लहू से मातृभूमि के सर तिलक लगवाऊंगी। सीमा पर चौकस रहूंगी, आक्रमता को रोक दूंगी, दुश्मन के घर में घुसकर भारत माता की जय बोलूंगी। माँ मुझको एक राइफल दे दो, मैं सैनिक बन जाऊंगी। हिंदी पखवाड़ा मनाया जा रहा है। हम सबको ये भी ज्ञात है कि हर वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस आयोजित किया जाता है। 14 सितंबर 1949 को संविधान सभा में हिंदी को हमारे भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में स्वीकार किया है। भारतीय संविधान अनुच्छेद 343 के तहत हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। हिंदी देश को एकता में बांधने वाली एक भाषा ही नहीं बल्कि भावों की अभिव्यक्ति है। हिंदी ने हमें दुनिया भर में पहचान दिलाई है। भारत ही नहीं, हिंदी दुनिया भर के कई देशों में बोली जाती है। मंदारिनी के बाद हिंदी विश्व की दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। वैश्विक स्तर पर हिंदी को बढ़ावा देने के लिए हर वर्ष 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस आयोजित किया जाता है। हिंदी का महत्व इस बात से पता चलता है कि दुनिया भर के 170 से भी अधिक महाविद्यालयों में हिंदी एक भाषा के रूप में पढ़ाई जाती है। हिंदी भाषा भारत के बाहर 20 से अधिक देशों में बोली जाती है। हिंदी हमारे देश की राष्ट्रीय भाषा न सही लेकिन राजभाषा जरूर है। इस बात पर हमें गर्व होना चाहिए। हम भारतीयों को हिंदी को और बढ़ावा देने के लिए कदम से कदम मिलाकर साथ चलना चाहिए। हिंदी भाषा नहीं भावों की अभिव्यक्ति है। हिंदी मातृभूमि पर मर मिटने वाली भक्ति है। हिंदी महज भाषा नहीं हमारी पहचान है। हिंदी बोले, हिंदी सीखे और सिखाए। इन्हीं विचारों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देना चाहूँगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पुरखों की सौगात बड़ी बड़ी जवानों से कम नहीं सिंगारियाँ, कांटे पहले फूल बाद में देती हैं फुलवारियाँ। कभी दबते कभी मरते, जीते मरते शान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। अरबोला के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन सबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह, नाना के संग खेली थी, बसरी डाल कपान कटारी यही उसकी सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथा है उसको याद जबानी थी। बूंदेले अरबोला का मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता के अवतार। देख मराठे पुलकित होते उसके तलवारों के बाद। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब सिखाया, सैन्य घेरना दुख तोड़ना ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। महाराज कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी। बूंदेले अरबोला का मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी प्राणों से प्रिय थी लड़ाई मान की, अजीत के जान की, धरा के सम्मान की, राठौड़ों के सुपीमान की। दिल्ली का था दिल दयालता दाढ़ से दुर्गेश की, रक्त से खेलती होली लाज रखने पसरंगे की। गगन गूंजा धरा दयाली, औरंग का अभिमान टूटा, जब मरुधर दिल्ली से छूटा। जय जय दुर्गा दास मान, जय जय दुर्गा दास माँ। हिंदी से पहचान हमारी बढ़ती, इससे शान हमारी, माँ की कोख से जाना जिसको माँ बहना सती सहेली। हिंदी निज भाषा पर गर्व जो करते, सू लेते आसमान न डरते, सत सत प्रणाम सब उनको करते। स्वाभिमान अभिमान है हिंदी, हिंदी मेरे राम राम में, हिंदी में मैं समाई हूँ, हिंदी की मैं पूजा करती हिंदुस्तान की जाई हूँ। धन्यवाद। भारत की एक आशा है हिंदी, भारत की एक आशा है हिंदी, जिसने पूरे देश को जोड़ी रखा है, जिसने पूरे देश को जोड़ी रखा है, वो मजबूत धागा है हिंदी, वो मजबूत धागा है हिंदी। हिंदुस्तान की गौरव गांधा है हिंदी, हिंदुस्तान की गौरव गांधा है हिंदी। एकता की अनुपम परंपरा है हिंदी, एकता की अनुपम परंपरा है हिंदी, जिसके बिना पुरुषों के दो वचनों पर अकबर भी फपक कर रोया था। भारतों के वीर सुपुर हिंदुस्तान को प्यारा है, महाराणा प्रताप जी के सनों में सत सत मन मारा है। जय भारत, जय हिंद। अब तो हमें शाश्वत धर्म की राह पे चलना होगा। बहुत डगमगा गए एक कदम देश और युवा समाज के युवा। अब तो हमें संभलना होगा। अगर अपनी संभले तो साथियों हमारा इतिहास बदल जाएगा, हमारा इतिहास बदल जाएगा। अगर जग गया क्षत्रिय तो जमाना और यह देश भी बदल जाएगा। प्यार था पर मेवाड़ी सरदार को अपनी स्वतंत्रता से प्यार था, इसलिए उसके लालच भरे शरत से इनकार था। हल्दी घाटी के युद्ध में प्रताप का तलवार देख शत्रु भाग रहा था, राणा के गुकार से पूरा हरि खेलते शेरों की संतान से, हम भारत के भरत खेलते शेरों की संतान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। इस मिट्टी में पैदा होना बड़े गर्व की बात है, साहस और वीरता अपने पुरखों की सौगात है।
बड़ी बड़ी जवानों से कम नहीं सिंगारियाँ, पहले काटे फूल बाद में देती है फुलवारियाँ, पहले काटे फूल बाद में देती है फुलवारियाँ। कभी देखते कभी महकते जीते मरते शान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। जय हिंद जय भारत। प्रस्तुत करना चाहती हूँ। लोहा जितना तपता है उतनी ताकत बढ़ता है, लोहा जितना तपता है उतनी ताकत बढ़ता है। सोने को जितनी आग लगा उतना परत निकलता है, हीरे पर जितनी धार लगती है उतना खूब चमकता है। मिट्टी का बर्तन पकता है तो धन पर खूब खनकता है। सूरज जैसा बनना है तो सूरज जितना जलना होगा, सूरज जैसा बनना है तो सूरज जितना जलना होगा। गतियों से आदर पाना है तो पर्वत छोड़ निकलना होगा। और हम आदम के बेटे हैं, क्यों सोचे राह सलो होगी, कुछ ज़्यादा वक्त लगेगा, संघर्ष जरूर सफल होगा। हर संकट का हल होता है, वो आज नहीं तो कल होगा। धन्यवाद। का बखान करती हूँ, जो दिखता है वही शब्दों में फिरो लाती हूँ। इन्हीं आदतों से लोगों को बहुत कम बाती हूँ। जैसे कर्म करती हूँ वैसे ही फल का स्वाद चखती हूँ। ना शिकायत करती हूँ ना ही आह्वान करती हूँ। ईश्वर प्राणी हूँ, वस्तु स्थिति का बखान करती हूँ। मिलता है जो प्रकृति से उसे ईश्वर का उपहार मानो। सच से झूठ जीत ना पाए इससे ज्यादा मैं ना जानूँ। सत्य की शक्ति लेकर झूठ से हर बार लड़ती हूँ। ना शिकायत करती हूँ ना ही आह्वान करती हूँ। ईश्वर प्राणी हूँ, वस्तु स्थिति का बखान करती हूँ। बुरा किसी का लगता है तो किसी को लगता अच्छा। सही गलत की परिभाषा में अधूरी रह जाती है इच्छा। जो प्रकृति के लिए सही हो